करके सब डमी है सिवाय दो के। No, so you know we have to tap every like talking about हम बात करते करें इसको करें इसको करें इसको करें like just to sure तो इसको कुछ नहीं okay fine और अच्छा lens में देखना है अच्छा जी काम कर देते हैं और फिर आगे बढ़ जाते हैं क्योंकि शायद दैट्स द मोस्ट सेंसिबल वे टू लिव योर लाइफ एज एन एक्टर बिकॉज इफ यू गेट टू अटैच टू थिंग्स दैट यू डू देन इट माइट नॉट बी सो प्रोडक्टिव बट एवर सिंस आई पुट द ट्रेलर आउट देयर हैज बीन सच अ वार्म रिस्पांस पीपल हैव रिटन टू मी फ्रॉम एवरीवेयर सेइंग दैट दे रियली फाउंड इट इंटरेस्टिंग दे रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू वॉचिंग द फिल्म एंड इवन फ्रेंड्स हू आई हैडंट टोल्ड देम अबाउट द फिल्म सो मच and even they've written to me and said that you know we'd really like to watch it how can we watch it okay although you said that you are getting a good response so let us know something about the film or tell us something about the film you know I think we should say it. The director of the film should have the first and the last word all right okay. I mean okay the film is about how this boy dials 786 ye soch ke ki wo that is god's number and it connects to a crpf jawan and how from then onwards because his father is missing his life completely changes and he starts thinking and believing in hope and how that comes across that is what Hamid is all about okay so how did you got the idea for you know dialing 786 I was in search after my second film I was in search of ideas to me you know I was looking at and searching for ideas wo I need raha tha koi and I also believe a lot that it comes to you it comes by itself you know to ajeeb hai ye seriously to main dhoond raha tha aur kuch kahi ideas nahi aa rahe the aur scripts padh raha tha this is not happening so that was the time I was feeling very low a friend of mine श्रीनगर से ही कॉल किया मैंने सेट के ही सॉ प्ले डे बिफोर एंड इट टॉक्स अबाउट हाउ दिस बॉय कश्मीरी बॉय इज फादर्स मिसिंग एंड हाउ ही डाइज 786 एंड इट कनेक्ट्स टू अ कश्मीरी पंडित बस उतना कहना था एंड आई सेड नो दिस इज माय आइडिया वेंट बैक सैट इन माय ऑफिस एंड वी स्टार्टेड यू नो जस्ट थिंकिंग ऑफ दिस होल आइडिया एंड फॉर्म दैट इनटू अ स्टोरी एंड दैट इज हाउ इंस्टेड ऑफ पंडित कश्मीरी पंडित वी मेड दैट इनटू अ CRPF jawan now jo play jo hai jo my friend had seen that is by Amin Bhatt where that talks about a Kashmiri pandit to maine wo play dekha bhi nahi hai maine sirf wo ek line suni thi phone pe on the basis of that we made this okay let's tell us something about your character or we have known about the story tell us something about the character I play Ishrat she's Hamid's mother and I think that the film really explores the journey of how there are these Hamid and his mother are sort of you know have a distance between them because of the grief that she's going through and because he's not being able to reach out to her so usually her film mein ek relationship aisi hoti hai jo bahut unquestioned hoti hai aur वो है मदर और चाइल्ड की रिलेशनशिप दैट इट्स ऑलवेज टेकन फॉर ग्रांटेड दैट दिस रिलेशनशिप इज ऑलवेज गोइंग टू बी फुल ऑफ लव एंड केयर एंड बहुत सारी फिल्मों में ज़्यादातर ऐसी ही रिलेशनशिप दिखाई जाती है लेकिन इस फिल्म में इट रियली शोज हाउ द ग्रीफ दैट इशरत वॉज एक्सपीरियंसिंग इवन स्नैच्ड अवे फ्रॉम हर द जॉय ऑफ बीइंग अ मदर और द इंस्टिंक्ट ऑफ केयरिंग फॉर योर चाइल्ड एंड रियली द जर्नी ऑफ द फिल्म इज हामिद्स जर्नी to look for his father and Ishrat's journey of dealing with grief and for trying to find closure and I think the film ends on a hopeful note where
the same grief that had separated them sort of unites them. Okay, sir. So the release date had been changed, you know. Mm. First it was something else, and now it's something else. So what was the reason behind changing the release date? Because of the attack which happened and what the whole country went to this turmoil. That was one reason which we didn't want the film to release at that time, because it would be too early because of what we suffered, you know, and suddenly we coming up with a film where we are, which is based in Kashmir. So we thought, and my producers, you know, they definitely thought that, okay, that is not the right time, and that's one of the reasons why we postponed it. Okay. Also, the story has a very soft side of, you know, CRPF officer and also Kashmir. So, are you going to release it in Kashmir as well? Yes, we are. We are जम्मू में है, मगर श्रीनगर में तो कोई सिनेमा हॉल्स है नहीं, तो उस वजह से वहाँ पे नहीं है, बट अगर होते तो हम जरूर रिलीज़ करते. बल्कि माय प्रोड्यूसर्स दैट्स युडले फिल्म्स, उनकी दे वांट टू स्क्रीन दिस फिल्म देयर टू शो इट टू द पीपल आउट देयर, बिकॉज व्हाट वी टॉक अबाउट इज होप एंड दैट्स व्हाट वी नीड टू कन्वे एंड दैट इज व्हाट इज ऑल्सो व्हिच वी वांट you know, all India to release for this reason, ke it's got nothing to do with jo hai, it is talks about hope, and that's the reason why. Okay, and sir, I would like to know from you, this film festival has been released, it has been very good appreciation there. But we have seen a lot of times that when the film festival has been released before, the movie commercial has not been success in the commercial. So what should you say about that? नहीं नहीं, ये आप, ये आपके आपकी माइंडसेट की खामी है, मैं आपको बता रही हूँ. ऐसा कुछ नहीं होता, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर कोई फिल्म फेस्टिवल सर्किट में सक्सेसफुल हो वो कमर्शियली सक्सेसफुल नहीं होगी. और उसका बिगेस्ट एग्जांपल है गली बॉय, क्योंकि वो बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में गई थी और अभी सबसे बड़ी कमर्शियल हिट है. सो ये थिंक ये बदल चुका है और आपको ये थिंकिंग बदलनी पड़ेगी. अभी टैग हट चुका है, अब आप वापस लगा रहे हैं. टैग डेफिनेटली हट चुका है, मगर एक था एक जमाने में लोग ये कहते थे कि अगर कोई डायरेक्टर को नेशनल अवार्ड मिल जाए तो मतलब उसकी लाइफ खत्म. और वाकई ये होता था. क्यों? क्योंकि अगर आप नेशनल अवार्ड विनिंग डायरेक्टर हो, मतलब इंडिया का सबसे बड़ा अवार्ड है वो भाई, और आपको अवार्ड मिला तो आप उसी टाइप की फिल्म बनाओगे और जो रोने की होगी, सीरियस होगी. तो अभी वो चेंज हो गया है. तो फेस्टिवल्स में नॉट नेसेसरी कि वैसी टाइप की फिल्म जाती हैं. अब जैसे रसिका कह रही हैं गली बॉय गई, हाँ वो भी गई, और अच्छी खासी दूसरी फिल्में काफ़ी घूम चुकी हैं फेस्टिवल्स. तो बात ये नहीं है कि वैसा ही है, और अगर नेशनल अवार्ड मिला तो वो डायरेक्टर दूसरा काम नहीं कर सकता. तो मैचअप करना उनकी एनर्जी से मैचअप करना डिफ़िकल्ट हो जाता है, लेकिन उनकी एनर्जी इतनी इन्फेक्शस होती है कि वो आपको आपकी एनर्जी को भी बढ़ा देती है. सो एक तरह का वो एक एडवांटेज हो जाता है. एंड आई थिंक चाइल्ड एक्टर्स आर वेरी वेरी इंस्टिंक्टिव, दे डोंट दे रिस्पॉन्ड वेरी इंस्टिंक्टिवली टू एनी थिंग दैट यू हैव टू ऑफर टू देम, एंड वो उसको डबल करके आपको वो वापस देते हैं. सो यू ऑल्सो हैव अ लॉट ऑफ मटीरियल टू वर्क विद. And that is always lovely, क्योंकि the kind of innocence and the kind of instinctiveness that they work with, the kind of instinct that they work with, really reminds you of what you should do as an actor. And I think your job really as an actor is to give as much to your co-actor and receive whatever they give you also. And child actors really teach you that. Of course, it's tough for them because they're not professionals, and shooting hours are often long, and they get exhausted, and they're not used to repeating, and it's physically strenuous sometimes. And kabhi costume garmi ka hota hai, to matlab film mein actual garmi hai, film mein sardi hai, to aapne bahut sare sweaters pehne hote hain. To ye sab cheeze hoti hain, they need to get used to these things. Some children are, you can't expect them to always be laughing and being professional always. So some children adapt to it easier than other children. Talha was a lovely, very well behaved child to work with, and also very interesting. I had a lot of fun with him off set as much as on set.
सो वी रियली हेल्प्ड ईच अदर आउट. ही इज़ ऑलवेज वेरी क्यूरियस कि बॉम्बे की फिल्म इंडस्ट्री में क्या चल रहा होता है, तो ही वॉज़ वेरी डिसअपॉइंटेड कि मुझे उससे ज़्यादा कोई कहानियाँ नहीं पता. इनफैक्ट उससे मुझसे ज़्यादा पता था कि बॉम्बे की फिल्म इंडस्ट्री में क्या हो रहा है. और मैं कश्मीरी एक्सेंट लर्न करने की कोशिश कर रही थी, तो वो कई बार मुझे थोड़ा हेल्प भी कर देता था. तो सो दैट सो वी हैड एन इंटरेस्टिंग को एक्टर रिलेशनशिप. ओके सर, जैसे कि मूवी कश्मीर के बैकग्राउंड पे बेस्ड है और एप्रिसिएशन तो बहुत मिले, और हाल ही में जो सिचुएशन हुए हैं पुलवामा अटैक की, उसकी वजह से आपने डिले भी किया है रिलीज को लेकर, तो आपका क्या थॉट है इसके ऊपर? क्योंकि बहुत से जन चाहते हैं कि ये पूरे मसला बहुत जल्द खत्म हो जाए, तो वहाँ के यूथ चाहते हैं कि नहीं, ये हम अपना अलग ही मूड. देखिए, ये गलत होगा अगर मैं कुछ इस बात पे कुछ कहूँ भी, बिकॉज इट्स वो बहुत सालों से चल रहा है, ये जो मामला है कई सालों से चल रहा है. एंड एक सेंटेंस में या एक इंटरव्यू में उसको सिर्फ कहना और ख़त्म कर देना और उसका ओपिनियन फॉर्म करना, वो गलत है. तो जो चीज़ें जो हैं, वो जो प्रॉब्लम्स हैं, वो तो हैं प्रॉब्लम. अब वो उन लोग जिस तरीके से देखते हैं, हम लोग जिस तरीके से देखते हैं, उन सबका नज़रिया अलग होता है. तो वो चीज़ में ना घुसते हुए सिर्फ मैं ये कह सकता हूँ कि ये मेरी जो कहानी है, जो होप के बारे में डिपिक्ट होता है इस फिल्म में, और कहना चाह रहा हूँ वही एक उम्मीद, दैट्स व्हाट इट इज़. एंड दैट्स ऑल आई लुक एट इट इन दैट सेंस. इट इज़ बेस्ड इन कश्मीर. एंड आई थिंक दैट जब भी हम कोई कहानी कह रहे होते हैं, सुना रहे होते हैं, तो आप जितना लोकल उस कहानी को बनाएं, वो उतना ही उसका ग्लोबल अपील हो जाता है. तो जैसे कि एजाज भी कह रहे थे कि जब वो फिल्म फेस्टिवल्स में ट्रैवल कर रहे थे, तो जो लोग कश्मीर के नहीं भी हैं बट दूसरी कॉन्फ्लिक्ट सिचुएशंस में रह चुके हैं, उन्होंने उनको अगर कश्मीर के बारे में पता भी नहीं था, वो इस कहानी से रिलेट कर पा रहे थे. सो आई थिंक रियली द स्ट्रेंथ ऑफ अ फिक्शनल स्टोरी एंड द स्ट्रेंथ ऑफ अ फिल्म is really that if it can tap on the basic human emotions and reach to people across borders and boundaries, and even if people don't have knowledge of a situation, they can experience the grief of a situation, the futility of war or of conflict. And I think that is what I hope people will take back from this film. Okay, let's see, also Netflix series are coming. Jee. जिसमें आप, you know, आई थिंक एक्चुअली यू राइट इन वन सेंस, इट इज द जर्नीज आर ऑपोजिट. आई थिंक इशरत रियली मूव्स फ्रॉम अ स्पेस ऑफ ग्रीफ टू अ स्पेस ऑफ होप. एंड नीति, माई कैरेक्टर इन डेली क्राइम, हैज़ एन ऑपोजिट जर्नी टू दैट. एंड मतलब ये बहुत ही डिफरेंट स्टोरीज हैं, तो ऐसे उन दोनों उनको मैं पूरी तरीके से कंपेयर नहीं कर पाऊँगी, बिकॉज दे टू वेरी डिफरेंट पीपल लिविंग इन टू कम्प्लीटली डिफरेंट वर्ल्ड्स. एंड एज एन एक्टर आई एम वेरी फॉर्चुनेट टू हैव एक्सपीरियंस्ड सच डाइवर्सिटी. आई हैड नेवर एक्सपीरियंस्ड व्हाट अ लाइफ ऑफ अ आई हैड नेवर नोन व्हाट अ लाइफ ऑफ अ वुमन इन कश्मीर हुज हस्बैंड इज मिसिंग वुड बी लाइक. एंड थ्रू माई वर्क इन हामिद आई हैव I think got a little bit of an experience. I will not claim to have more, have understood that life, because I think wo itni itna grief, itna lack of closure, wo shayad maine sirf kahin bits mein experience kiya ho. I can't claim ki main puri tarike se samajh paungi isko. And also Delhi crime mein I got a chance to understand what people who work in the police service feel about their work and their responsibility towards the civilians of this country, and that was also something that I was very moved by. So really to experience I experienced two completely different worlds which were beyond my realm of imagination and experience. Okay, mam, finally kya kehna chahenge 15 march ko release hone, I would like to say that please watch Hamid on march 15th. I'm hoping that it will be that gentle conversation that all of us should have. I would want to say the same thing, that yeah, please do go watch this film. And it talks about hope, and it talks about, it's a film where you come out in a very positive manner of seeing the
एक्चुअल साइड जो कश्मीर में हो रहा है या होता है जो आपने देखा है न्यूज के थ्रू या बट दिस इज जस्ट टॉकिंग अबाउट होप सो प्लीज गो डू वॉच द फिल्म इन थिएटर्स जी हाँ भाई ये जो जर्नी जो थी तलहा खास तौर पे तलहा के लिए क्योंकि जो ही प्लेस ये जो हामिद बने हैं बड़ा बड़ा लंबा प्रोसेस इन द सेंस ये था कि वो बच्चे ने कभी कैमरा के सामने कभी फेस किया नहीं है ना एक्टिंग का कुछ जानते हैं तो जो स्कूल में थे वो वहाँ पे वो ड्रामेटिक्स में इन्वॉल्व थे तो जब हम लोग सिलेक्ट करने गए तो ड्रामेटिक्स के जितने बच्चे थे वो सब वो हम लोग के सामने आए तो उसमें से हम लोग ने इनको सिलेक्ट किया तो वो प्रोसेस जो था जिस तरीके से हमारे जो एक्टिंग कोच थे गुंजन नाम है उनका वो उस तरीके से वो बच्चों को जिस तरीके से लेके गए कि क्या होगा शूटिंग क्या होती है वो सब जो प्रोसेस था बड़ा अच्छी तरीके से लेके गए और बड़ा अच्छा इसमें रिस्पॉन्स आया अगर आप जैसे तलहा के बारे में आप कह रहे हैं तो ये इंटेंसिटी दैट्स हाउ ही गॉट इन वो बच्चे में एक ऐसी चीज़ है जो ही इज़ वेरी वेरी एम्बिशियस उसको कुछ करना है इतनी छोटी उम्र में वो हमेशा बस यही कहता है कि मुझे और काम मिलेगा और ये होगा और वो होगा जब पहली बार मैं उससे मिली तो उसने मुझे पूछा पहला सवाल उसने मुझसे किया कि आपको लगता है हमारी पिक्चर हिट होगी मैंने बोला यार हम पहले अपनी शूटिंग कर ले फिर सोचेंगे इस बारे तो ये उसमें ऑलरेडी है वो अभी भी अक्सर मुझे फोन करता है तकरीबन यू नो ही कॉल्स मी अप वंस इन 15 डेज कि हां एंड से यू नो क्या हो रहा है कैसे हो रहा है How are things? What's happening? He wants to know everything. लेकिन उसने एक इंटरव्यू में बोला था कि उससे पूछा गया कि who's your favorite person on set? उसने मेरा नाम हाँ मैं बता हाँ नहीं नहीं you were there because you know she is acting as you know his mother. मैं उसको कभी-कभी ना ब्राइब कर देती थी चॉकलेट खिला देती थी कि उस दिन वो मेरे साथ अच्छी एक्टिंग कर ले मेरे साथ उसका बड़ा जैसे लव एंड हेट रिलेशन था क्योंकि कब मैं जब उसके साथ गुस्से हो जाऊं तो he used to call me uncle और या सर और जब वो जब अच्छी तरीके से उसके साथ भी हो तो वो आके मुझे अंकल बोले तो ये रिलेशन उसके साथ रहा है एंड जब फिल्म ख़त्म हुई जब मैंने उसके साथ बैठ के बात किया तो अभी भी कभी भी जब वो आया था मामी के टाइम पे यहाँ पे बॉम्बे में तो यू नो कभी वो कहे सर कभी वो कहे अंकल व्हिच इज़ सो नाइस is like something which There's I no need to there are no stars acha see ji ha ji ha ji ha dekhi jahan tak ki mera sawal hai main to hamesha isme believe kiya hai ki hamara jo star hai ya hamara jo jo hum kahe wo hamara content hona chahiye star is the content and मुझे बड़ी अच्छा लगता है कि इस दौर जो फिल्म इंडस्ट्री जिस तरीके से गुजर रही है अभी उस दौर वो दौर में है कि कंटेंट को पसंद किया जा रहा है पहले वो बिल्कुल नहीं था वो पहले स्टार ड्रिवन था तो फॉर मी दैट्स व्हाट इट इज़ एंड आई फील वेरी स्ट्रांगली अबाउट इट बिकॉज द कंटेंट शुड कम आगे आना चाहिए दैट इज़ द आइडिया एंड लोगों को पसंद आ रहा है सो आई फील वेरी गुड अबाउट इट प्रॉब्लम्स नहीं आई मगर ये जो हर्डल्स थी जो जो तकलीफें होती हैं वो हर शूटिंग में होती हैं हर जगह होती है जैसे हम लोग शूट कर रहे थे तो कभी कहीं से पत्थर आ गए थे तो तकरीबन 5 या 6 बार जैसे पत्थर पड़ते थे हम लोग के यूनिट पे तो पूरा यूनिट भाग जाता था तो और जिस तरीके से फिर हम लोग स्लोली वापस असेंबल होते थे और कहाँ से आते थे पत्थर पता नहीं तो ये चीज़ें एज अ जैसे मतलब है बड़ी बात लगती है क्योंकि हम लोग सब पूरा यूनिट एक खौफ में काम कर रहा था कि कुछ कहीं ना हो जाए तो वो चीज़ ज़रा पत्थर आता था वो किस कुछ और भी होगा हम लोग को पता नहीं कहाँ से आता था वो क्या था वो मगर हम लोग जिस तरीके से भागते थे ऐसे लगता था कि हाँ भाई कुछ प्रॉब्लम होने वाला है मगर वो था नहीं सो वो भी देखा हम लोग ने शूटिंग के टाइम पे अच्छा रहा
यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू Thank you, madam.